بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي خلق الخلائق بإرادته ودح الأرض بمشيئته واستوى على العرش بقوته ليس له بديل ولا عديل ولا شارك ولا مشارك ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وأولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون وقال سبحانه تبارك وتعالى فلنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل ألا إن سلعة الله الغالية ألا إن سلعة الله الجنة أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیو بندہ جو بھی اعمال کرتا ہے وہ اعمال یا تو نیکی بنتے ہیں یا تو گناہ بنتے ہیں انسان جو بھی عمل کرے گا وہ عمل یا تو نیکی بنیں گے یا تو وہ عمل گناہ بنیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت سے روگرداری کرنا اس کا نام گناہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیروی کرنا اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے سنت و شریعت کے مطابق زندگی گزارنا اس کا نام ہے نیکی نیکی کی تاثیر الگ ہے گناہ کی تاثیر الگ ہے گناہ کی یہ تاثیر ہے کہ انسان اللہ کی نافرمانی کرے گا تو انسان کو بے برکتی ملے گی نیکی کرے گا تو انسان کو برکتیں ملے گی گناہ کرنے سے انسان کا دل بے چین ہوتا ہے اور نیکی کرنے سے انسان کے دل کو سکون ملتا ہے نیکی کرنے سے انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب ملتا ہے اللہ تعالیٰ کی رضا ملتی ہے گناہ کرنے سے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کا مبغوض ترین بندوں میں شامل ہو جاتا ہے اور قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو فرمایا وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ کہ ظاہری گناہ بھی چھوڑو اور باطنی گناہ بھی چھوڑو جس طریقے پر انسان جب گناہ کرتا ہے حدیث پاک میں ہے تو گناہ کرنے کے بعد انسان کے دل پر ایک کالا نقطہ لگ جاتا ہے پھر انسان توبہ نہیں کرتا تو نقطہ بڑھتا رہتا ہے یہاں تک کہ پورا کا پورا دل کالا ہو جاتا ہے اس کا دل سخت ہو جاتا ہے دل سخت ہونے کی تین نشانیاں ہیں انسان جب گناہوں کا عادی بن جاتا ہے تو اس کا دل سخت ہو جاتا ہے دل سخت ہونے کے بعد انسان کو گناہ کرنے میں جھجھک محسوس نہیں ہوتی انسان آسانی کے ساتھ گناہ کے کام کرتا بھی ہے لوگوں سے کرواتا بھی ہے کہ گناہوں کی جھجھک ختم ہو جاتی ہے یہ دل کی سختی کی پہلی علامت ہے کہ انسان برمانہ لوگوں کے معاملات کے اندر حق تلفی کرتا ہے بندوں کو پریشان کرتا ہے غیر محرم لڑکی کو دیکھنا ہو تو انسان آزادی کے ساتھ دیکھ سکتا ہے کہ مجھے کوئی روکنے والا نہیں کوئی ٹوکنے والا نہیں کہ انسان گناہ کرنے کے اندر بے دھڑک بن جاتا ہے آزاد بن جاتا ہے جھجھک گناہوں کی ختم ہو جاتی ہے یہ دل کی سختی کی علامت ہے نمبر دو انسان جب گناہ زیادہ کرتا ہے تو دل سخت ہو جاتا ہے تو دل سخت ہونے کے بعد انسان کو گناہ کرنے کے بعد ندامت نہیں ہوتی بعض انسان بھول سے گناہ ہو جاتا ہے لیکن انسان کو گناہ کرنے کے بعد انسان کے دل میں ندامت ہوتی ہے اور ندامت کا معنی ہی توبہ ہے انسان کے دل میں شرمندگی ہو ندامت ہو کہ مجھ سے گناہ ہو چکا تو جب بندہ اللہ کے سامنے توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے اور حدیث پاک میں ہے کہ گناہ کرنا اصل نہیں ہے گناہ انسان سے ہو جاتا ہے بھائی انسان اللہ نے کمزور مخلوق بنائی ہے انسان سے گناہ ہو جاتے ہیں لیکن گناہ پر جمنا یہ اثر ہے گناہوں کا اصرار علماء نے لکھا ہے
कि गुनाहों पर इसरार करना, जो इंसान छोटे गुनाह भी पाबंदी के साथ करता रहता है तो उसके सगीरा भी कबीरा बन जाते हैं, उसके छोटे गुनाह भी बड़े गुनाह बन जाते हैं। गुनाह किया इस पर तो इतनी पकड़ नहीं है, लेकिन गुनाह करने पर इसरार करना, गुनाहों पर जम जाना। उलेमा ने लिखा है कि गुनाह की मिसाल तो कैंसर की तरह है। किसी इंसान को हो जावे, कैंसर हो जावे, तो उसका इलाज क्या है? कि भाई कैंसर का एक ही इलाज है कि जहां कैंसर है उसको ऑपरेशन करके निकाल दिया जाए। पेट के अंदर कोई गांठ है, कोई जख्म है, आंतों में कोई तकलीफ है, सर्जरी करा के उसको साफ कर दिया जाए तो इंसान की जिंदगी के बचने की उम्मीद है। गुनाह का एक ही हल है कि उसको छोड़ दिया जाए, छोड़ दिया जाए। अगर इंसान के बदन में, बॉडी में कैंसर है और इंसान ने ऑपरेशन नहीं कराया तो हो सकता है वो बढ़ते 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 इंसान की जान का जरिया बन जाता है, जानलेवा साबित हो सकता है। अगर गुनाह करने से इंसान ने अपने आप को नहीं बचाया, शुरू में तो गुनाह हवा के झोंके की तरह हो जाता है उसका छोड़ना, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता गुनाह करते करते आदत इतनी पुख्ता हो जाती है कि जहाज के लंगर की तरह हो जाता है। कि जहाज का लंगर आपने देखा होगा कि जहाज का लंगर समंदर में डालते हैं तो वो जल्दी से आगे पीछे नहीं होता। फिर गुनाह की पुख्ता आदत बनने के बाद फिर गुनाहों को छोड़ना आसान हो जाता है। आज गुनाह करने से इंसान को बहुत बेसुकूनी है और दुनिया में रहे जितने सारे के सारे हालात और हालात, ये हालात की बुनियादी वजह हमारे गुनाहों की नहुसत है। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं अमल सुअ युज़ बिह, कि जो भी इंसान कोई गुनाह करेगा, बुराई करेगा, अल्लाह की नाफरमानी करेगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के खिलाफ जिंदगी गुजारेगा, मनमानी ख्वाहिशात वाली, जी में जो आया इंसान आज़ाद करता रहेगा, मामला के अंदर भी, माशरत के अंदर भी, इबादत के अंदर भी, तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो सबसे पहला जो अज़ाब अल्लाह तआला डालता है उसके दिल पर डालता है कि अल्लाह तआला उसके दिल को बेचैन कर लेता है। इंसान के पास सब कुछ है, माल दौलत के अंबार भी हैं, इंसान के पास फैक्ट्रियाँ भी हैं, उसके बाद रहने के लिए अच्छे अच्छे मकानात भी हैं, लेकिन इंसान का दिल होता है बेचैन, परेशान होता है, एक गुनाहों की नहुसत की वजह से होता है। एक होता है कि राहत के असबाब और एक होती है राहत, दोनों में फ़र्क है। असबाब राहत अलग है और राहत अलग है। असबाब राहत के इंसान के पास सोने के लिए सूफे हैं, अच्छा मकान है, अच्छी बीवी है, उसके पास गाड़ियाँ हैं। आज दुनिया में जितनी नियामतें अल्लाह तबारक व तआला की इंसान के पास मौजूद हैं, इतनी नियामतें किसी ज़माने के अंदर भी नहीं थी। लेकिन जितना इंसान आज परेशान है, इतना इंसान कभी दुनिया में परेशान नहीं था। हर इंसान की ज़बान पर दो जुमले हैं, डिप्रेशन और टेंशन। हर एक की ज़बान पर कोई डिप्रेशन का शिकार है कि क्यों बैठा बैठा खामोश बैठा है कि डिप्रेशन है या इंसान को टेंशन है। ये दो बातें हमारे बुजुर्गों की ज़िंदगी में कभी नहीं मिलेगी। इसे उर्दू में इसके कोई तल्फाज नहीं है डिप्रेशन टेंशन के, क्योंकि हमारे अल्लाह वालों ने, हमारे बुजुर्गों ने, हमारे असलाफ ने इन दो चीज़ों को कभी देखा भी नहीं था। लेकिन जितनी अल्लाह तबारक व तआला की नियामतें बढ़ रही है और जितने दुनिया में असबाबी ताकतें बढ़ रही हैं और जितने दुनिया में असबाब बढ़ रहे हैं, इतनी बेसुकूनी और इतनी बेचैनी बढ़ रही है। बुनियादी वजह है कि हमने अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई नियामतों को गलत इस्तेमाल किया है। जब बंदा अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई नियामतों को अगर सही इस्तेमाल करता है तो सबसे पहली नियामत जो अल्लाह की तरफ से मिलती है, अल्लाह ताला उसके दिलों के अंदर सुकून देता है, उसकी ज़िंदगी को अल्लाह ताला हयात तैयबा बनाते हैं। और कुरान करीम में अल्लाह ने कहा, मेरे बंदे अगर तुम्हारी ज़िंदगी में नेक आमाल है, अच्छे अच्छे आमाल है, नमाजों की पाबंदी है, कुरान की तिलावत की पाबंदी है, अल्लाह के जिक्र की पाबंदी है, तुम्हारे मामला सही हैं, तुम्हारा आँखों का देखना सही है, तुम्हारी ज़बान के बोल सही हैं, तुम्हारा कानों का सुनना सही है, और तुम्हारा हाथों का पकड़ना सही है, और तुम्हारा पैरों का चलना सही है, और तुम्हारा पूरा का पूरा वजूद अल्लाह तबारक व तआला की फरमाबरदारी में चल लगा है, तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वादा है, फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, हम तुम्हारी ज़िंदगी को खुशगवार बनाएंगे। अल्लाह ज़िंदगी को हयात तय्यिबा बनाएगा। हयात तय्यिबा का मतलब यह होता है अल्लाह बीवी के दिल में शोहर की मोहब्बत डालेगा और शोहर के दिल में अल्लाह तआला बीवी की मोहब्बत डालेगा और हमारी औलादों को हमारी आँखों की ठंडक का जरिया बनाएगा और अल्लाह ताला कम रोजी में अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी के औकात को पूरा करेगा, वो चैन वाली, सुकून वाली, इत्मीनान वाली ज़िंदगी पूरी करेगा। ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वादा है नेक आमाल की पाबंदी पर। इस कुरान में अल्लाह ने कहा, इअमलू
फसेरल्लाहु अमलकुम, कि तुम अमल करो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे अमलों की निगरानी कर रहा है। बंदा जो भी अमल करता है अल्लाह तबारक व तआला की निगरानी में है। इसलिए लुकमान हकीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत फरमाई जिसका तज़किरा अल्लाह ने कुरान करीम में नकल किया है, या बुनैया इन्नहा इन तकु मिसकाल हब्बतिन मिन खर्दल फतकुन फी सखरा औ फिस समावात औ फिल अर्द याति बिहा अल्लाह इन्नल्लाह लतीफुन खबीर। ए मेरे प्यारे बेटे, लुकमान हकीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को फरमाते हैं, ए मेरे प्यारे बेटे, अगर तो कोई नेकी करे या तो कोई गुनाह करे पहाड़ की चट्टानों पर करे, जब अल्लाह तबारक व तआला के सिवा कोई देखने वाला नहीं होता, पहाड़ की चट्टानों पर या आसमान के किनारों पर जाकर कोई नेकी करे या कोई गुनाह करे या जमीन के तहखानों में, आज तो इंसान के पास गुनाह करने के असबाब बहुत सारे मौजूद है और इंसान खलबतों में तन्हाइयों में आसानी के साथ गुनाह कर सकता है। तो मेरे अल्लाह ने कुरान करीम में कहा है, याति बिहल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला तेरे गुनाह को एक न एक दिन जाहिर करके रहेगा। अगर तूने छुप कर नेकी की होगी तो तेरी छुपी हुई नेकी अल्लाह लोगों के सामने फहराएगा। जितना तूने इखलास के साथ किसी भी नेक अमल को किया होगा कि किसी को पता ना चले, अल्लाह के रास्ते में खर्च किया होगा, कहीं लगाया होगा, कि अल्लाह के सामने सजदे किए होंगे, कितने रुकू किए होंगे, तो सारा का सारा अल्लाह तबारक व तआला एक न एक दिन लोगों के दिलों पर खोल देगा कि वो अल्लाह तबारक व तआला का बंदा दीनदार है, नेकोकार है, उसकी ज़िंदगी नेकी की तरह चल रही है। और अगर तूने कोई काली रात में काले गुनाह किए होंगे खलबतों में, तो ये समझता है कि अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता, अल्लाह ताला उन गुनाहों को जाहिर कर देगा। इसलिए अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला ने एक मरतबा अपने शागिर्दों को नसीहत फरमाई। अबू दर्दा रजी अल्लाह तआला बहुत बड़े सहाबी हैं, इस उम्मत के फकीह हैं, फकीहुल उम्मा, इस उम्मत के मुफ्ती सहाबी हैं। अबू दर्दा ने अपने स्टूडेंट्स को और अपने शागिर्दों को फरमाया कि तुम ऐसे कोई काम मत किया करो कि लोग तुमसे नफरत करने लगे। तो उनके शागिर्दों ने कहा, हजरत हम तो कोई ऐसे काम नहीं किया करते कि लोग हमसे नफरत करने लगे, हमसे बदगुमानी करने लगे। अबू दर्दा रजी अल्लाह ने एक अजीब बात बताई कि जब कोई इंसान रात को तन्हाइयों में गुनाह करता है और इंसान बिस्तरों पर गुनाह करता है, चाहे वो गुनाह मोबाइल के जरिए हो रहे हो, नेट के जरिए हो रहे हो, या टीवी और मौसीकी के जरिए हो रहे हो, या गुनाहों के करने के बहुत सारे आलात हैं, इनसे अगर उसने रात को खलबतों में बिस्तरों पर गुनाह किए होंगे, जब वो सुबह में उठेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उस बस्ती के नेक लोगों के दिल में अल्लाह पाक उसकी नफरत को डाल देगा। और उलमा ने लिखा है कि खलबत के गुनाह मौत के वक्त कलबे को सलब कराते हैं। और अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे को फरमाते हैं, मेरे बंदे, तो रातों की तन्हाई में मेरी नाफरमानी करता है और तो खलबतों में तो मुझे नाराज करता है, लेकिन याद रखना कल कयामत के मैदान में जब तेरी नेकी तोली जाएगी और जब तेरे गुनाह तोले जाएंगे, तो तेरी खलबतों के गुनाह करने का गवाह खुद रब्बुल आलमीन रहेगा। कितनी बड़ी बात है। इसे मौत के वक्त बहुत से लोगों को कलबा सलब हो जाता है, हालांकि वो सफ़े उला के पाबंद थे, हज करने वाले थे, नमाजों के पाबंद थे, रमजान के रोज़ों के पाबंद थे, कुरान की तिलावत के पाबंद थे, और उनकी जिंदगी लोगों के सामने नेकोकारी की तरह थी, लेकिन मौत के वक्त ज़बान पर कलमा नसीब नहीं हुआ। शेख़ुल इस्लाम मोहम्मद ज़करिया साहब एक जगह पर लिखा है, एक इंसान एक था ताजिर, था ताजिर, उसके इंतकाल का वक्त करीब आया, उसकी ज़बान पर कलमा नसीब नहीं होता। इंसान बात करता है, अपने अब्बू से बात करता है, बच्चों से बात करता है, दुनिया की बात करता है, लेकिन करीब वाले उसको कलमे की तलखीन करते, भाई कलमा पढ़ने तेरा आखिरी वक्त है, उसकी ज़बान पर कलमा नसीब नहीं होता। उसको पूछा गया, भाई तेरी ज़बान पर कलमा क्यों जारी नहीं होता, तो उसने कहा, मेरी कापड़ की दुकान है, कपड़े की दुकान है, एक औरत मेरी दुकान पर तौलिया खरीदने के लिए आई थी, तो मैंने उस औरत को ललचाई हुई निगाहों से देखा था, ये गुनाह की नबूसत मौत के वक्त आड़ी हुई है कि मेरी ज़बान पर कलमा नसीब नहीं होता। इंसान इसको मामूली ना समझे कि गुनाहों का अजाब जरूरी है। और देखो, हर गुनाह का अजाब अल्लाह ने अलग अलग लिखा है, ऐसा नहीं कि मैंने कोई गुनाह किया होगा तो गुनाह का बवाल नहीं आएगा, मैंने रात को खलबत में मोबाइल में क्या क्या देखा किसी को पता नहीं है, लेकिन इंतजार करो उसकी मुसीबत का। अल्लाह तबारक व तआला या तो गुनाह की सजा अल्लाह तआला नकद देते हैं, या अल्लाह तबारक व तआला की तरतीब है, या तो अल्लाह तआला कुछ दिनों के बाद गुनाह की सजा देते हैं, या तो अल्लाह की खुफिया तदबीरें चलती उसके साथ कि उसके बड़े बड़े काम होने वाले थे, उसकी रातों की खलबतों के गुनाहों की बुनियाद उसके काम अधूरे के अधूरे रह जाते हैं। मैं आपको एक वाक्या सुनाऊं, मुझे कहते भी डर लगता है, आपको सुनते भी डर लगेगा कि अल्लाह तबारक व तआला की खुफिया तदबीरें कितनी खतरनाक होती हैं।
एक मरतबा शेख अब्दुल्ला अल जीला रहमतुल्लाह बहुत बड़े अल्लाह वाले फरमाते हैं कि मैं हरम शरीफ पे गया तो मेरे एक नौजवान को देखा हरम का जो पर्दा है, पर्दा जो हरम पर होता है पर्दा काबतुल्ला पर, उस पर्दे को पकड़ पकड़ के अल्लाह ताला से दुआ करके यूं कह रहा है, अल्लाह मेरे ईमान को मौत के वक्त बचाइयो, अल्लाह मौत के वक्त मेरे ईमान की सलामती रखियो, अल्लाह मौत के वक्त मेरे ईमान को बचाइयो। तो शेख अब्दुल्ला अल जीला फरमाते हैं उस नौजवान को देखा, ये अल्लाह के बंदे, ये तो काबतुल्ला है, ये तो हरम मक्का के हरम मदीना है, या तो हाजी की हर दुआ अल्लाह तबारक व तआला कबूल करते हैं, तो तू एक ही दुआ की रट क्यों लगा रहा है, और भी बहुत सी दुआएं मांगनी तुझे अल्लाह तबारक व तआला के सामने चाहिए। तुम्हें जब से आया वो हज में तुझे देख रहा हूँ, तेरी जबान पर एक ही जुमला है कि अल्लाह मौत के वक्त मेरे ईमान की हिफाजत फरमा दीजियो, मौत के वक्त मेरे ईमान की हिफाजत फरमा दीजियो। तो उस नौजवान ने रोते रोते शेख अब्दुल्ला जिला के सामने बात फरमाई कि हजरत मैं आपको जानता हूँ, उस जमाने में हुज्जा जी किराम का मजमा कम होता था, उश्शा का मजमा कम होता था, लोग एक दूसरे की मुलाकात करते थे, जियारत करते थे, बातें होती थी। तो उस नौजवान ने कहा हजरत मैं आपको पहचानता हूँ, आप अल्लाह तबारक व तआला के बरगुजीदा बंदे हैं और आप अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदों में आपका शुमार है। मैं अंदर की रास की बात मैं आपको बताना चाहता हूँ। फिर कहा मेरे दो भाई थे, एक मेरा बड़ा भाई था और एक मेरा दरमियानी भाई था, और मैं सबसे छोटा भाई हूँ। कि मेरा बड़ा भाई मदीना मुनव्वरा के हरम में उसे 40 साल बगैर सैलरी के अजान दी। इतना बड़ा मेरा भाई नेक बंदा अल्लाह तबारक व तआला, उसकी जिंदगी में कभी तकबीर ओला नहीं छूटी। मैं आपको नेक लोगों के वाक्य इसलिए सुनाता हूँ कि नेक लोगों पर जब अल्लाह ताला की इतनी पकड़ आ सकती है तो गुनहगार तो पहले से ही गुनहगार है। 40 साल तक उसने बिना सैलरी के, बिना तनख्वाह के अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए हरम मदीना में उसने अजान दी। सफ़े ओला का पाबंद था, तकबीर ओला का पाबंद था, और जब भी देखो कुरान करीम की वो तिलावत किया करते थे। मेरा नंबर दो का भाई, छोटा भाई जो था, वो भी 20 साल उसने हरम मदीना में अजान दी, उसने भी बिना तनख्वाह के अजान दी। अल्हम्दुलिल्लाह वो भी सफ़े ओला के पाबंद थे और तकबीर ओला के पाबंद थे, और उनकी कभी नमाज नहीं छूटी है। जब भी उनको देखते वो कुरान की तिलावत करते थे। लेकिन दोनों साथ में बीमार हो गए, उनकी मौत का वक्त करीब हुआ। मेरी वालिदा भी पास मौजूद थी, मैं भी मौजूद था, तो मेरे दोनों भाइयों ने मेरे पास कुरान करीम मांगा। तो हमने सोचा कि जिंदगी देखी की हालत में गुजारी है, कुरान पढ़ते पढ़ते जिंदगी गुजारी है। तो हमारे दोनों भाई कुरान करीम पढ़ते पढ़ते अल्लाह के पास जाना चाहते हैं और दुनिया से रुखसत होना चाहते हैं। तो मैंने अपने दोनों भाइयों के हाथ में कुरान करीम पकड़ाया। खुदा का करना ऐसा हुआ, क्या अल्लाह की पकड़ आई कि दोनों की जबान पर एक ही जुमला निकला कि कुरान करीम में जितना भी लिखा है सारा का सारा गलत और बातिल है। नऊद बिल्ला अस्तगफिरुल्ला ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्ला। अल्लाह ताला हम तमाम को अपनी अमार में रखे। 24 घंटे कुरान की तिलावत करने वाले, हरम की अजान कहने वाले, तकबीर ओला के पाबंद और बाजमात नमाज पढ़ने वाले, ऐसा कौन सा गुनाह था कि जबान पर कलमा सलब हो गया और यूं कहा ए रब्बुल आलमीन जितना कुरान करीम जितना भी लिखा है सारा का सारा गलत है, और कुरान करीम अल्लाह की झूठी किताब है, और इसी हालत में दुनिया से रुखसत हो चुकी। इसके बाद मैं तो रोता गया, ये अल्लाह ये क्या हो रहा है। मेरी वालिदा भी रोती रही, मैं भी रोता रहा। तब से मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, अल्लाह मौत के वक्त मेरे ईमान की सलामती बाकी रखियो और मौत के वक्त मेरे ईमान की हिफाजत फरमा दीजियो। फरमाया कि कौन से गुनाह की बुनियाद पर ऐसा हुआ है। कि फिर मैंने अपनी अम्मा को पूछा, अम्मा कौन सा गुनाह था। तो मेरी माँ ने कहा अपने मेरे दोनों के दोनों बेटे हरम में अजान पढ़ते थे, तकबीर उला के पाबंद थे, लेकिन बात ऐसी थी कि जब उनके घर के आगे से कोई लड़की गैर महरम गुजरती थी तो लड़की को ललचाई हुई निगाहों से देखते थे, गैर महरम पर बुरी नजर डालते हैं। उनका गुना उनकी जिंदगी में था, वो गुना की नहुसत इतनी आई कि मौत के वक्त जबान से कलमा सलब हो चुका। गुना को भाई इंसान मामूली मत समझे, गुना का नाम है अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी। एक तो गुना की नकद सजा मिलती है कि इंसान जो भी गुना करता है अल्लाह की पकड़ फौरन आती है। एक इंसान कराची की चौक में बहुत से लोग ताजिर खड़े थे, और उसने कराची की चौक में खड़े होकर यूं कहा, किसी ने कहा आज तो बहुत मंदी है, मेरी आमदनी कम है, मेरी आवक कम है। उसने कहा तुमको ये फिक्र है पैसा कहाँ से आएगा, मेरे पास इतने सारे पैसे हैं कि 40 मेरी नसरें मेरे पास बचे हुए पैसे को खा सकती है, मुझे टेंशन में पैसों को कहाँ लगाओ। एक ही बर का जुमला, तकबर का जुमला अल्लाह तबारक व तआला को नापसंद आया। गुना की पकड़ कभी अल्लाह तबारक व तआला फौरन देता है,
और इतनी पकड़ आई कि कुछ दिनों के बाद बीमार हो गया और 6 महीने के बाद तो दुनिया से रुखसत हो चुका। उसका एक जवान और वो इतना मालदार था कि रेलवे स्टेशन जहां पहला था स्टेशन जहां गाड़ी चलती है और पहले स्टेशन पर भी उसकी जमीन होती थी, रेल आगे चलती थी, दूसरे स्टेशन पर भी उसकी जमीन होती थी और गाड़ी आगे चलती थी और तीसरे स्टेशन तक उसकी जमीन काश्तकारी के लिए मौजूद थी। इतना बड़ा जमींदार आदमी था। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला बहुत बड़ी जात है और अल्लाह तबारक व तआला बहुत बड़े ताकतवर है। कितने नादान है जो तरक्की पर करते गए गुरूर, हमने चढ़ते हुए सूरज को भी ढलते देखा है। कितने बेवकूफ होते हैं कि अल्लाह ने कुछ जिंदगी दी है, कुछ रुतबा दिया है, कुछ कुर्सी दी है, तो आदमी अपने आप को ही भूल जाता है। अल्लाह को तो बाद में भूलता है, इंसान अपने आप ही को भूल जाता है। आदमी को अपनी इज्जत की भी आदमी को हजम करने की ताकत हो, माल के भी हजम करने की ताकत हो, इल्म के भी हजम करने की ताकत हो और कुर्सी के भी हजम करने की ताकत हो, तो अल्लाह तबारक व तआला इंसान को फिर आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह पाक उसको चलाते रहते हैं और अल्लाह तआला की रहमतें उसके साथ मुतवज्जे रहती है। उसका इंतकाल हो चुका, उसका जवान लड़का 18 साल का जवान लड़का था, अकाउंट में पैसों की भरमार थी, मारो दौलत की रेल पेल थी, जमीनें थी, दोस्ती बुरी लग गई और लोगों ने उसको हुस्न के पीछे चला दिया। यहां तक मॉडर्न लड़कियों के साथ उसकी जिंदगी के अय्याम गुजरते थे। गुना करते करते उसने लोगों को उसने बाहर का रास्ता लोगों ने बता दिया कि बाहर के मुल्कों में शराब भी है और बाहर के मुल्कों में कबाब भी है और बाहर के मुल्कों में हुस्न परस्ती भी है, ख्वाहिश परस्ती भी है। वो लड़का बाहर जाता, कल्बों में जाता और अपनी जिंदगी को बर्बाद कर दिया और जवानी की उम्र में वो इतना बीमार हो गया कि हड्डियों का ढांचा बन गया और सारे पैसे खत्म हो गए, पूरा अकाउंट गुनाहों की बुनियाद पर खत्म हो गया। यहां तक जिस मकान में वो रहता था उस मकान को उसको बेचना पड़ा, मकान को बेचना पड़ा। यहां तक उलमा ने लिखा है कि यहां तक कि जिस चौक में उसके बाप ने जुमला कहा था, मैं पैसे कहां लगाऊं, मेरे पास इतने सारे पैसे कि मेरी 40 नस्लें खा सकती है, आज उसका लड़का वही चौक पर लोगों के पास खड़े खड़े भीख मांगा करता था। ये अल्लाह तबारक व तआला की तदबीर है, खुफिया तदबीर। वतिलकल अय्याम नुदाविरुहा बैनन्नास, हम दिनों को बदलते रहते हैं। इंसान हमेशा अल्लाह तबारक व तआला की शुक्रगुजारी के साथ आदमी कारोबार करे, आदमी बिजनेस करे, आदमी तिजारत करे कि मेरे पास जो कुछ भी है मेरे अल्लाह ने दिया है, देने वाला मेरा अल्लाह है। और इन्नल्लाहु हुवर रज्जाक ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन, कि रोजी देने वाला तो अल्लाह तबारक व तआला है। और हदीस पाक में है, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे घर के कमजोर इंसान की बुनियाद पर अल्लाह पाक रोजी के दरवाजे खोलते हैं। और ये तो कारून का जुमला था, قال انما اوتيته على علم عندي, कि मेरे पास जो कुछ भी है ये मेरा हुनर है और मेरी कारीगरी है और मेरी अकल की कसौटी है, तब जाकर मेरे पास आया है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी जबान के तकब्बुर की जुमले की बुनियाद पर अल्लाह ने उसको माल के साथ जमीनों में दसा दिया। फखसफना बिही वबिदारिहिल अर्ध, अल्लाह ने उसको भी दसा दिया और अल्लाह ने उसके पूरे बिजनेस को, पूरे कारोबार को अल्लाह ने जमीन में दसा दिया। अंबिया अलैहिस्सलाम की सिफत होती थी, अंबिया अलैहिस्सलाम के बाद जब को अल्लाह तबारक व तआला की नियामत आती थी तो अंबिया अलैहिस्सलाम नियामत आने के बाद निस्बत अल्लाह तबारक व तआला की तरफ करते थे कि जो कुछ भी अल्लाह ने हमें दिया है वो सारा का सारा अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से है, मेरा कोई कमाल नहीं है। जब बिल्किस ने इस्लाम कबूल किया, बिल्किस ने और सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास ईमान कबूल करके आ रही है बिल्किस, तो बिल्किस ने इस वक्त अपने सारे के सारे तख्त को छुपा दिया, सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास आ रही है, उसके साथ सिपाही भी है, पुलिस वाले भी है और उसका तख्त उसने बिल्कुल छुपा दिया था और तमाम सिपाहियों को लगा दिया था। जब वो आ रही थी तो सुलेमान अलैहिस्सलाम इस वक्त अपने तख्त नशीब पर बैठे बैठे तमाम जिन्नातों को, सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत तो जिन्नातों पर भी थी, शयातीन पर भी थी, इंसानों पर भी थी। और सुलेमान अलैहिस्सलाम तो ऊपर तख्त उनका उड़ता था, गुदुबुहा शहरुन व रवाहुहा शहरुन, 1 महीने की मसाफत सुबह का वक्त 1 महीने की मसाफत को तय करता था और शाम का वक्त 1 महीने की मसाफत को तय करता था। इतनी बड़ी ताकत अल्लाह ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने अता फरमाई थी। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे दरबार वालों, हे कोई इंसान जो बिल्किस के तख्त को मुल्क यमन से लेकर मेरे पास मुल्क शाम में हाजिर करे चल ही मिनट में। قال يا ايها الملأ ايكم ياتيني بعرشها قبل ان ياتوني مسلمين, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तमाम दरबारियों को यूं कहा, है कोई इंसान कि जो बिल्किस का तख्त जो मुल्क यमन में है उसको वहां से लेकर मेरे पास मुल्क शाम में हाजिर करे। तो जिन्नात बोला, जिन्नात बहुत बड़ा जिन्नात था, देव हेकल जिन्नात, कि जिसकी नजर इतना बड़ा था कि ता हद्दे निगाह उसका जिस्म था
قال عفريت من الجن انا اتيك به قبل ان تقوم من مقامك کہ اللہ کے نبی سلیمان علیہ السلام آپ کے مجلس کے اٹھنے کے پہلے پہلے میں بلقیس کے تخت کو حاضر کر سکتا ہوں, اتنی میرے اندر روحانی طاقت ہے. وَإِنِّ عَلَيْهِ لَقَوِيٌّ أَمِينٌ, میں طاقتور بھی ہوں اور امانت دار بھی ہوں. طاقتور ہوں کہ میں ملک یمن سے تخت کو لا سکتا ہوں, امانت دار ہوں کہ اس تخت میں بہت سارے ہیرے لگے ہوئے ہیں, بہت سارے جواہرات لگے ہوئے ہیں, میں کسی ہیرے کی چوری نہیں کروں گا. اللہ کے نبی سلیمان علیہ السلام کی زبان پر کیا جملہ تھا کہ نہیں یہ تو بہت وقت ہو جائے گا. تو اللہ نے ایک انسان کھڑا ہوا جن کو اللہ نے علم لدنی دیا تھا, کتاب کا علم دیا تھا. قال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك, کہ سلیمان علیہ السلام آپ کی پلک کے جھپکنے کے پہلے میں تخت کو حاضر کر دوں. دنیا میں اللہ نے کیسے کیسے انسانوں کو بنایا تھا, پلک کے جھپکنے پہ, پلک جھپکنا ایک سیکنڈ بھی نہیں ہوتا, پلک جھپکنے کے پہلے تخت سامنے آ بھی گیا. فلما رآه مستقرا عنده, دیکھا تو بلقیس کا تخت سامنے ہی پڑا ہوا ہے. تو اس وقت سلیمان علیہ السلام نے کیا جملہ کہا کہ میری طاقت, میں کتنا بڑا, میری فوج کتنی بڑی, میرے وزیر کتنے بڑے, نہیں یہ جملہ کہا جو دنیا والوں کو کہنا چاہیے. قال هذا من فضل ربي, اے میرے رب کا فضل ہے. ليبلوني اشكر ام اكفر, میرا اللہ میرا ایگزام دے رہا ہے کہ اس نعمت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناشکری کرتا ہوں. انسان کو ہمیشہ تمام نعمتوں کو نسبت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف کرنا چاہیے. تو گناہ کی پہلی سزا کیا ہوتی ہے؟ نقص سزا یہ ہوتی ہے, انسان گناہ کرتا ہے اور گناہ کرتے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ آ جاتی ہے. گناہ کی دوسری صورت یہ ہے پکڑ کی, انسان گناہ کرتا ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جلدی پکڑ نہیں آتی, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کچھ مدت کے بعد انسان کی پکڑ کرتا ہے, انسان کی پکڑ کرتا ہے. ایک بار جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ اپنے خادم کے ساتھ اپنے بغداد میں جا رہے تھے, تو ایک نصرانی لڑکا پہ کھڑا ہوا تھا. تو ان کے خادم نے کہا, خوبصورت بچہ تھا, تو ان کے خادم نے کہا, حضرت یا ایسا بچہ اتنا خوبصورت ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کی آگ میں ڈالے گا, کہ اللہ اس کو جہنم کی آگ میں ڈالے گا. تو جنید بغدادی نے فرمایا, بھائی تو نے بدنظری کی ہے, تُنہیں بدنظری کی ہے. کہا میرے بدنظری نہیں کہ تُنہیں بدنظری کی ہے چھوٹے بچے کے ساتھ. اور آگے لکھا ہے کہ وہ قرآن کریم کا حافظ تھا, 5 سال کے بعد وہ پورا قرآن کریم اللہ نے اس کے سینے سے نکال دیا. یہ ہے گناہ کی تاخیر کی سزا. ایسا نہ سمجھے گناہوں کی کوئی شکل نہیں ہے, میں جیسے چاہوں ویسے دیکھتا رہوں, گانے سنتا رہوں اور موبائل کو کھول کے اوپن دیکھتا رہوں اور کسی کو پتہ نہیں ہے, اللہ کی پکڑ بڑی خطرناک ہوتی ہے. پھر دوسرا کیا ہوتا ہے, انسان چاہتا ہے کہ میرا یہ کام ہوئے لیکن کام ہوتے ہوتے انسان کے رک جاتے ہیں. گھر میں جوان لڑکیاں رشتے نہیں آتے, باپ گناہ کرتا ہے, لڑکیوں کو بھگتنا پڑتا ہے. گھر میں 3 جوان لڑکیاں ہیں 4 جوان لڑکیاں ہیں, بچیاں جب اس ماں باپ کو جا کر پوچھو جن کے گھر کی بیٹیاں جوان ہو چکی ہو اور ان کے کوئی رشتے نہ آتے ہو, ان کے دلوں پر کیا گزرتی ہے. لیکن وجہ کیا بنی کہ باپ کے گناہوں کی نحوست کی وجہ سے لڑکی اچھی ہے, ماشاءاللہ دیندار بھی ہے, پڑھی لکھی بھی ہے اور خوبصورت حسینہ بھی ہے, لیکن رشتے ناروں کی وجہ کہ باپ کے گناہوں کی نحوست بیچ میں مانے بن رہی ہے. اور اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, اسے ماں باپ کو زندگی نیکی والی گزارنی پڑے گی. آج دنیا میں ہر طرف گناہ ہی گناہ ہے, اور جو گناہوں کا بازار گرم کیوں ہوا کہ اللہ تعالیٰ کا خوف دلوں سے نکل گیا ہے. اور انسان کی ہمت کیا ہے, انسان خدا کی نافرمانی کرے. انبیاء علیہ السلام صغیرہ گناہ کرنے سے اپنے آپ کو بچاتے تھے, بے چھوٹے گناہ تو نماز کی برکت سے معاف ہو جاتے ہیں, لیکن کبیرہ گناہ وہ تو بغیر توباؤں کے کبھی معاف نہیں ہوتے, اس کے لیے توبہ کرنے کی ضرورت ہے. اور گناہ کیسے ہوئے, اصرار کرنے والے گناہ. ایک بار اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جنگل میں بیٹھے ہوئے صحابہ کے ساتھ, اور ایک عورت بیٹھی روٹیاں پکا رہی ہے, اس کا چھوٹا سا بچہ قریب میں بیٹھا تھا, روایت ہے بخاری شریف کی. تو جیسے ہی آگ کے شعلے جلتے تھے بچہ قریب ہوتا تھا تو ماں اٹھتی تھی اور بچے کو دور کرتی تھی, پھر ماں روٹی پکانے بیٹھ جاتی تھی. دوسری مرتبہ ایسا ہوتا, تیسری مرتبہ ایسا ہوا, بار بار ماں نے اپنے بیٹے کو دور کیا. جب روٹی مکمل پک گئی تو اللہ کے نبی کی خدمت میں کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے میرا بیٹا ہے, میں تنور میں روٹی پکا رہی ہوں, میرا بیٹا جب آگ کے شعلے اڑتے ہیں میرا بیٹا قریب آتا ہے,
मैं उड़ते हूँ, माँ की मोहब्बत उसको उठाती है और बच्चे को दूर कर लेती है कि मेरे बेटे को आंख के शोले न लगे। तो अल्लाह तबारक व तआला 70 माओं से ज्यादा रहम करने वाला अल्लाह है, तो क्या अल्लाह अपने गुनहगार बंदों को जहन्नम में डालेगा? ये जुमला कहा आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम बहुत देर तक नीचे देखकर आप रोते रहे और आपकी हिचकियां लग गई और आपने कहा ना ना ना, मेरा अल्लाह अपने बंदों को जहन्नम की आग में कभी नहीं डालेगा, मेरा अल्लाह अपने बंदों को जहन्नम की आग में कभी नहीं डालेगा। हाँ, उन दो इंसानों को जहन्नम की आग में जरूर डालेगा, वो नौजवान जो गैर मुहर्रम लड़कियों पर नजरें घुमाता हो और दूसरा वो नौजवान जो गुनाह करने का आदि बन चुका हो, गुनाह करने पर इसरार। इसे गुना है गुना, बदनजरी का गुना, ये तो बुढ़ापे के अंदर भी नहीं छूटता। बल्कि हजरत उमर बिन खत्ताब फरमा करते थे, अगर दो बोसीदा हड्डियां भी खलबत में जमा हो जाए तो दोनों एक दूसरे का इरादा करेगी। हजरत दो बोसीदा हड्डियों से क्या मुराद है कि एक बूढ़ा मर्द और एक बूढ़ी औरत खलबत में जमा हो जाए, तभी शैतान इन दोनों से जरूर गुना कराएगा। जब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को फरमाया, मेरे बेटे शेर के पीछे चलना और सांप के पीछे चलना, लेकिन किसी औरत के पीछे मत चलना, अगर सांप और शेर पलट आया तो तेरी जान का खतरा है, लेकिन किसी औरत का हुस्न पलट आया तो तेरी ईमान का खतरा है। अज़ाब उदर्दा फरमाया करते थे, मुझे कोई जानवर मर जावे उसकी बदबू मेरे नाक में आवे ये तो मुझे पसंद है, लेकिन किसी गैर महरम औरत की बदबू मेरे नाक में आवे ये मुझे पसंद नहीं है। अपने आप को गुनाहों से बचाना, ये मोबाइल इस अल्लाह ने नहीं दिया है कि उसे हम गंदे गंदे काम सीखे और उसे गलत चीजों को देखे, ये तो अमानत है। कल कयामत के मैदान में आपके बारे में हिसाब होगा, वो मेरा अल्लाह हमें आंखों से नाबीना कर सकता है। से मेरे भाइयो, गुनाह इंसान से हो, लेकिन अल्लाह बड़ी जात गफूर रहीम है, हम अल्लाह से तौबा करें। हमारे गुनाहों की नहुसत हमारे घरों में आती है, हमारे बच्चे परेशान हैं, हमारी बीवियां परेशान हैं और हमारी औलाद परेशान है कि वजह कौन, के वजह हम बने हैं। और हां, तो उलेमा ने लिखा है एक वक्त ऐसा जब इंसान गुनाहों का आदि बन जाता है और अपनी सारी जवानी भरपूर जवानी गुनाहों में गुजारी, जब उसकी औलाद जवान हो जाती है तो औलादे माँ के साथ हो जाती है और उसकी बीवी अपने शोहर की नाफरमान बन जाती है। जिसका बूढ़ा वह इस हालत में गुजरे कि उसकी बीवी उसका साथ न दे और बच्चे माँ के बन जावे, उसके बुढ़ापे की क्या हालत होती है? और ये भी अल्लाह की तरफ से होता है। खुशकिस्मत वो माँ बाप जिनकी औलादे आज भी माँ बाप की बातों को मानती है। इसलिए मेरे भाई, हमारी जिम्मेदारी है अपने आप को नेकों के आदि बनाओ और अपने आप को गुनाहों से खूब बचाओ। अल्लाह ताला बहुत नाराज है, अल्लाह ताला कुफ्र को तो बर्दाश्त कर सकता है, अल्लाह बेहयाई को बर्दाश्त नहीं कर सकता। हम रोजाना हम अपने घरों को साफ करते हैं, करते कि नहीं करते, अपने आंगन को साफ करते हैं, अपनी फैक्ट्री को साफ करते हैं, हमें गंदगी पसंद नहीं है। अगर ये जमीन अल्लाह की है तो अल्लाह इस जमीन को धो के रहेगा, अल्लाह इस जमीन को साफ करके रहेगा, ये अल्लाह ताला का वादा है। अल्लाह बेहयाई को चलने नहीं देगा, घरों में सवाल आएगा और घरों की बच्चियां उनकी इज्जतें खेली जाएगी। ये अल्लाह के नबी की हदीस है, जब माँ बाप गुनाह करते हैं उसका कर्जा उनके घर वालों को चुकाना पड़ता है। आदमी घरों में तालीम को जिंदा करे, घरों के माहौल को बनावे, अपने मामला को मजबूत करे और अल्लाह तबारक व तआला को राजी करने वाले आमाल करे और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की जिंदगी अपनी जिंदगी का मकसद बनावे। फिर देखो अल्लाह ताला कैसे घरों में बरकतें देता है, चैन देता है, सुकून देता है। और अब जरूरत है अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होना और रातों की तनख्वाहियों में अल्लाह को मनाना और फजर की नमाज की पाबंदी करो। मेरे भाइयो, रातों को देर तक जागना मुसलमान की शान नहीं है। रातों को तो वो इंसान देर तक जागे जो सुबह फजर की नमाज पढ़ सकता हो। पूरा का पूरा घर कब्रिस्तान बन चुका है, बाप भी सोया है, माँ भी सोई है, जवान जवान लड़के खुदा की नाफरमानी करके बिस्तरों को रातों को आबाद करते हैं, पूरे घर में फजर की नमाज पढ़ने वाला कोई नहीं होता, फिर कहां से अल्लाह की रहमत मुतवज्जे होगी? हमने तो परेशानियों को और अल्लाह के गजब को दावत दी है, अल्लाह नाराज हो चुका है। भाई, नमाजों की पाबंदी करना, मेरी जिंदगी में कभी कोई नमाज न छूटे। हम जुमा में कितने जल्दी से आ जाते हैं, इस तरह सारी नमाजों में जल्दी आवे, कुरान की तिलावत का मामूल बनावे, माँ बाप की खिदमत करे और अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करे और अपनी बीवी से अच्छा बर्ताव करे।
जॉइंट फैमिली है, हर एक के हकूक को अदा करे, किसी के साथ ना इंसानी हरगिज ना करे, तो इंशाल्लाह फिर अल्लाह की रहमत मुतवज्जे होगी। वरना एक ना एक दिन मौत आनी है। अब कुछ वक्त बाकी है जिंदगी की, 40-45 साल की तो उम्र हो गई, 15 साल बाकी है, और मेरे नबी ने कहा मेरी उम्मत की उम्र है 70 के बीच में है। अब मेरे कब्र की जिंदगी बड़ी खतरनाक है, तुम छिपावाड़ के कब्रिस्तान में जाकर देखो तो सही, कौन किस अपने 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 अब्बा को अपने अम्मा को याद करता है? सब वहां से बाई के लेकर गुजरते हैं, किसी को फातिहा पढ़ने का मौका नहीं मिलता। हाई दुनिया, हाई दुनिया, और हाई मेरे कपड़े, हाई मेरा मोबाइल, इंसानों की आवाज है, पीछे कोई किसी को याद करने वाला नहीं होता। और मेरे नबी ने फरमाया जैसी जिंदगी गुजारोगे वैसी मौत आवेगी, और जैसी मौत आवेगी वैसे कब्र से उठाए जाओगे। मेरे भाई बूढ़े होने की तमन्ना मत करो, आज लोग बूढ़े नहीं होते और जवानी के अंदर ही अल्लाह के प्यारे हो जाते हैं। कितने 40 साल के यंग लड़के कब्रों के हवाले हो गए और आज भी जा रहे हैं, मौत का कोई भरोसा नहीं है। उसके पहले अकल वाले इंसान हो गए जो मौत से पहले पहले अपनी जिंदगी बनाने की तरतीब बनावे। अल्लाह ताला हम तमाम इन बातों पर अल्लाह पाक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। कुरान को हमने छोड़ दिया, सुन्नत से भी रिश्ता तोड़ लिया। कुरान को हमने छोड़ दिया, सुन्नत से भी रिश्ता तोड़ लिया। असलाफ से निस्बत हमको नहीं, इस तौर से हम बेनूर हुए। अब दीन रहा जब हम में नहीं, दुनिया में तो हम कमजोर हुए।